हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज बात करते हैं खांसी की। तो यदि आपको सूखी खांसी है, खांसते खांसते फेफड़ों में दर्द हो रहा है, गले में दर्द हो रहा है, उल्टी आने की संभावना लग रही है, तो ऐसी खांसी गले से होती है। अमूमन इसमें बलगम नहीं निकलता है, चेहरा खांसते खांसते लाल हो जाता है। अमूमन गले में कोई चीज़ अटकने से या कोई चीज़ चुभने से इरिटेशन होती है, जिसे गला साफ करने की कोशिश करता है और उसी के परिणाम स्वरूप खांसी उठती है। तो ऐसी दशा में सीतोपलादी चूर्ण शहद के साथ सुबह दोपहर शाम लें। खाना खाने के बाद शहद से पुड़िया लेने के बाद 1 घंटे तक पानी न पिएं। किसी भी तरीके की अचार, नमकीन, अमचूर, खटाई, खट्टा, जूस, इस तरह की चीज़ें ना लें, जिससे गले में सेंसिटिविटी बढ़े और खांसी होने की संभावना हो। और अमूमन कई बार पित्त भी बनता है, जिसमें एसिडिटी यदि बन रही है तो एसिड की दवाई ले लें, खांसी ठीक हो जाएगी। सीतोपलादी चूर्ण ऐसी सूखी खांसी में बहुत अच्छा काम करता है और आजमाया हुआ है, वर्षों से आजमाया हुआ है। इस्तेमाल करें। और कोई भी जानकारी के लिए कमेंट बॉक्स में आप अपना कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू।